जनता के पूरा सपोर्ट बावे, मीडिया में भइल विस्फोट बावे, त केहू पाई ना इनका के घेर हो। मनीष कश्यप हमें दिलेर हो, अरे बड़े बिहार के शेर हो। मनीष कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जवाना। ए हो जानो मड़वा में आई जई हा, नजरे मिलाई जई हा। मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। झुमका झुलनिया हार, हौसली नथुनिया चाहे कजरा के धार, तो हर एक मुस्कान हमर सोरहो सिंगार, राजा सोरहो सिंगार। पिया बड़े फूल नियन देवराय ढोल मुरना नदिया बाड़ीना, कि सखी हो कलिका चनार, मोरना नदिया बाड़ीना। मनीष कश्यप की गिरफ्तारी के बाद एक गाना काफी चर्चा में था। उस गाने की सिंगर खुशी कक्कर अभी हमारे साथ हैं। खुशी, आपका एक गाना काफी चर्चा में आया था मनीष कश्यप जब गिरफ्तार हुए थे, क्या सोच के आपने गाया था? ये गाना तब गाए थे जब उनपे बहुत सारा ब्लेम लग रहा था और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थे भैया, तो उनके लिए मैं ये गाना गाई थी और दर्शक बहुत उसको पसंद किए थे उस सॉन्ग को और बहुत सारा प्यार दिए। अभी तो बहुत ज़्यादा वायरल है, अभी भी चल रहा है वो सॉन्ग। गाना था जनता के पूरा सपोर्ट बावे, मीडिया में भइल विस्फोट बावे, जनता के पूरा सपोर्ट बावे, मीडिया में भइल विस्फोट बावे, त केहू पाई ना इनका के घेर हो। मनीष कश्यप हमें दिलेर हो, अरे बड़े बिहार के शेर हो। अच्छा, इस गाने के पहले कुछ डायलॉग्स भी थे। हाँ बिल्कुल। वो डायलॉग्स किस तरीके के थे? इस सॉन्ग के इंट्रो में हम लोगों ने बोला था उस डायलॉग को, मनीष कश्यप मत घबराना, तेरे पीछे सारा जवाना। ये डायलॉग से बहुत वायरल हुआ था। डायलॉग्स भी बहुत वायरल हुए थे। अच्छा, क्या आपके मन में आया था कि आपने ये गाना खुद से लिखा था और गाया भी था? हाँ, हम लोग स्टूडियो में बैठे हुए थे तो सारे लोग हम थे, बीआईबी सर थे, बीआईबी विजेंद्र सर, टिंकू तूफान सर थे और हम लोग सारे लोग बैठे थे, तो हम लोगों ने देखा और इस गाने को क्रिएट किया, लिखा, उसके बाद से तुरंत हम गाए और लॉन्च होते ही पूरा तहलका मचा दिया। सारी पब्लिक बहुत प्यार की इस सॉन्ग को। अच्छा, इस सॉन्ग को तो आपको बहुत प्यार मिला, तकरीबन 12-13 मिलियन गया। अच्छा, इससे पहले भी आपका कोई सॉन्ग इतना ज़्यादा गया था? नहीं, सोलो तो अभी नहीं गया था, फर्स्ट ही गया है ये इतना ज़्यादा और डुएट में गया था बट सोलो में नहीं गया था। अच्छा, डुएट में गया था बट सोलो में नहीं गया था। अच्छा, आप कब से गाना गा रही हैं? अभी पटना में मुझे 1 साल हुआ, 1 साल से कंटिन्यू गा रहे हैं। 1 साल से कंटिन्यू गा रही हैं और कौन-कौन सा गाना मतलब बहुत अच्छा गया हो, बहुत अच्छा जिसके व्यूअर हो? बहुत सारा सॉन्ग है, सोलो भी है बहुत सारा मेरा पर्सनल और अच्छा, फिर पर्सनल वाला में से कोई डुएट है। फेवरेट जो है वो सुना दीजिए। बिल्कुल, फेवरेट में एक गाना है मेरा नजरी मिलाई जइहा, कि ए हो जानो मड़वा में आई जइहा, नजरी मिलाई जइहा, नजरी मिलाई जइहा, गमछा से बान्ही मुहावा आई जइहा, नजरी मिलाई जइहा, नजरी मिलाई जइहा। ये गाना मेरा अच्छा, बहुत ही मतलब अच्छा लगता लड़की है। अपने प्रेमी के लिए ये गाना प्रेमी के गाती लिए है। बोल रही है, जैसे कि उसका शादी होने जा रहा है दूसरे से और वो जिससे प्रेम करती है ना, वो उसको बोल रही है। इसीलिए गमछा से मुहवा बांधी गई है। हाँ, बहुत अच्छा गाना है ये। पवन सिंह जी के आपके मतलब आपके प्रेरणा स्रोत हैं, बहुत कुछ जी। सीखने के लिए मिलता है, तो उनका कौन-सा गाना आपको सबसे ज़्यादा पसंद है? बिल्कुल, जो भी फिर उनका जो सैड सॉन्ग होता है ना और लव सॉन्ग, ये दोनों सॉन्ग उनका मतलब बैठ के सुनिएगा तो उससे सीखने को मिलता है, मतलब कि एक-एक नोट्स, एक-एक हरकत इतना अच्छा लगाते हैं वो, कि इस चीज़ से मुझे सीखने को मिलता तो है। एक सैड सॉन्ग और एक लव सॉन्ग अभी आप गा के सुनाइए। बिल्कुल, गाना है उनका, मैंने पहले भी शायद आप पे गाया हुआ था। हाँ, कि दिल के दर्दियों के दवाइयो ना भेटाता, छन छन आई हो दादा
जान अब जाता तो मोहब्बत बेचाता आई बाजार में केहू पिएला जहरिया के करो प्यार में तो मोहब्बत बेचाता हई बाजार में केहू पिएला जहरिया के करो प्यार अच्छा, में। ये तो हो गया सैड सॉन्ग, अब लव सॉन्ग। बिल्कुल। हाँ कि बड़ी मन करता ये रानी करे के भेंट आई हा कॉलेज सवेरे तोहर करब हम वेट कि जवन भइल रहे गलती ना फेर होई हो कि मुहवा ओढ़नी से बान के नई हो ये जानना तो चिन्हे में देर होई हो मुहवा ओढ़नी से बान के नई हो ये जानना तो चिन्हे में देर होई हो। अच्छा खुशी, हिंदी मतलब अगर बॉलीवुड में जाया जाए तो बॉलीवुड के कौन से सिंगर आपको सबसे अच्छे लगते हैं? लगते हैं या लगती हैं? जो आपको लगते हैं या लगती हैं आप बोल सकती हैं। नेहा कक्कर। नेहा कक्कर, इसीलिए खुशी कक्कर और नेहा कक्कर आपने टाइटल में ट्विनिंग कर लिया है। नहीं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो बहुत अच्छा गाती हैं और मतलब उनके हर एक सॉन्ग मैं सुनती हूँ और मुझे बहुत पसंद है। अच्छा, तो कौन से उनके सॉन्ग आपको आपके दिल के करीब हैं? मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से। तो वो भी गा दे से। बिल्कुल। हाँ, मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से तेरी मोहब्बत से सांसें मिली है सदा रहना दिल में करीब होके मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों अच्छा, अगर से। मेल सिंगर की बात की जाए तो बॉलीवुड के मेल सिंगर में आपके कौन से सिंगर फेवरेट हैं? मेरे या फिर मेल को सुनती ही नहीं है? ज्यादातर नहीं, डुएट में सुन लेते हैं, सिंगल नहीं सुनते हैं। डुएट में कौन से अच्छे लगते हैं? डुएट में बहुत सारे मतलब बहुत अच्छे अच्छे सिंगर है बॉलीवुड में, तो कहना ही नहीं है कि कितने अच्छे अच्छे सिंगर हैं। जुबिन नौटियाल। जुबिन नौटियाल, जुबिन नौटियाल के कौन से गाने आपको बहुत ज्यादा पसंद है? हम्म, तू धोखा है ये सबने कहा। अभी फिलहाल मुझे याद नहीं है उनका गाना, बट बहुत सारा गाना है। मैंने बोला ना कि डुएट में सुनते हैं, ऐसे पर्सनली नहीं सुनते हैं। मतलब अगर पर्सनली किसी मेल सिंगर को सुनती है तो भोजपुरी इंडस्ट्री वाले को, अगर फीमेल वर्जन सुनना है तो फिर बॉलीवुड। यस, मतलब बिल्कुल। ये भेदभाव क्यों भोजपुरी और बॉलीवुड वालों से? भेदभाव नहीं है, अपनी चॉइस है। मैं जिसको पसंद करती हूँ उसको सुनती हूँ, उसमें भेदभाव वाली कोई चीज ही नहीं है। मुझे अच्छा लगता है पवन सर का सैड सॉन्ग, लव सॉन्ग, तो मैं उनका सुनती हूँ। और और वो बहुत भोजपुरी में भी फीमेल सिंगर में बहुत ही अच्छी कल्पना दी बहुत अच्छा गाती है। कल्पना दी से अच्छा तो फीमेल में कोई शायद गाता ही नहीं है। प्रियंका दी, अच्छा, प्रियंका तो एक सिंह। लास्ट हो जाए कल्पना जी का गाना। बिल्कुल बिल्कुल। कि झुमुका झुलनिया हंसुली नथुनिया चाहे कजरा के धार झुमुका झुलनिया हंसुली नथुनिया चाहे कजरा के धार तोहर एक मुस्कान हमर सोरहो सिंगार राजा सोरहो सिंगार। मतलब गाने का शौक रखती हैं, एक्टिंग का भी शौक रखती हैं, पिछले 1 साल से इस इंडस्ट्री में है और गाना आपका काफी वायरल भी होता है। तो कभी घर वालों से कोई मतलब अप्रिशिएट करता है कि हाँ और आगे बढ़ो और आगे बढ़ो?
बिल्कुल, मेरी फैमिली तो मुझे सपोर्ट करती है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है, मतलब उन्हीं लोग की वज़ह से हम जो भी हैं, थोड़ा बहुत पब्लिक के आशीर्वाद प्यार से हम फैमिली के सपोर्ट से हैं यहाँ तक। अच्छा, आप यूपी की हैं, लेकिन बिहार में आके आप अपना किस्मत आज़मा रही हैं। एक्टिंग हो जाए या फिर सिंगिंग हो जाए, यूपी में क्यों नहीं? क्योंकि ना यूपी में जैसे यहाँ पे इतनी सारी सुविधाएँ हैं, इतना सारा स्टूडियो और सपोर्ट, लेबल सब यहीं पे है। यूपी में इतना कुछ नहीं है कि वहाँ से लोग अपना करियर इस लाइन से बना सकें। अच्छा, एक आखिरी में कोई अपना फ़ेवरेट सॉन्ग हमारे दर्शकों के लिए गा दीजिए। मेरा फ़ेवरेट मैंने बोला तो मेरा फ़ेवरेट ये मेरा जो सॉन्ग है ना हाँ। नजरें मिलाइएगा ये मेरा अच्छा, फ़ेवरेट ही सॉन्ग है। मतलब अक्सर आप इसी को सुनते रहते हैं। हाँ, इसी को सुनते हैं, अच्छा लगता है। अभी एक फ़िलहाल सोलो गाना आया हुआ है, ये भी गाना बहुत ही अच्छा है। वैसे हम जितना ज़्यादातर सॉन्ग गाते हैं सब पारिवारिक सॉन्ग गाते हैं, फ़ैमिलियर सॉन्ग गाते हैं, सैड, लव जो भी हो रोमांटिक सारा हम पारिवारिक सॉन्ग गाते हैं। एक है बहुत अच्छा गाना है मेरा कि पिया बड़े फूल नियन अरे देवरा ओढ़ौल नियन पिया बड़े फूल नियन देवरा ओढ़ौल मोरना नदिया बाड़ीना कि सखी हो कलिका चनार मोरना नदिया बाड़ीना कि सखी हो कलिका चनार मोरना नदिया बाड़ीना ये जो औरत है ना उसका जो लड़की है उसका शादी हो गया है, वो अपने मायके में जाके और अपनी फ्रेंड से सारी बातें शेयर कर रही है अपनी अच्छा, ससुराल मतलब की। कहीं न कहीं एक जुगलबंदी आपके गानों में रहती है। बिल्कुल, बिल्कुल। पारिवारिक सॉन्ग गाते हैं। उसी को अच्छे तरीक़ा से मतलब नए वर्ज़न में करके गाते हैं, लेकिन ज़्यादातर हम मतलब फ़ैमिलियर सॉन्ग अश्लीलता से दूर होके कहीं न कहीं आप अपना किस्मत आज़मा रही हैं। बिल्कुल, बिल्कुल। तो हमारे साथ खुशी कक्कड़ थी जो पिछले दिनों काफ़ी वायरल हुई थी। इनका गाना काफ़ी वायरल हुआ था जो मनीष कश्यप की गिरफ्तारी के ऊपर इन्होंने गाया था। आइए खबरों के लिए बने रहे सच तक न्यूज़ के साथ। जय हिंद।